अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज आपको माशाल्लाह मैं प्योर राजनपुरी फ़ीमेल दिखा रहा हूँ। ये देखिए माशाल्लाह टॉप क्लास है। देखिए इसकी उम्र अभी 3 माह है। ये देखिए माशाल्लाह इसका नकोड़ा देखें, ज़बरदस्त चीज़ है, आला क्वालिटी में है। तो किसी भाई को चाहिए तो हमसे ऑनलाइन रब्ता कर सकता है, इंशाल्लाह मुनासिब रेट पर मिल जाएगी। ये देखिए माशाल्लाह इसके कान चेक करें, ज़बरदस्त चीज़ है। ये देखें नकोड़े में, और इंशाल्लाह जो भाई पहले रब्ता करेगा सौदा भी उसी के साथ होगा और मुनासिब रेट पर मिल जाएगी। ये देखिए माशाल्लाह प्योर वाइट है, ज़बरदस्त चीज़ है पालने के लिए। तो नहीं बोलते। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत चीज़ है, सब फुल नकोड़े में है। ये देखें प्योर वाइट आंखें हैं, बिल्कुल पिंक नोज़ है इसकी माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है। ये देखें इंशाल्लाह जो भाई पहले रब्ता करेगा डील भी उसी के साथ होगी माशाल्लाह, और मुनासिब रेट पर मिल जाएगी। एडिट हो रहा